दोस्तों, ये नाज़िम यहाँ कपड़े देख रहा होता है, तभी इसके पीछे से ये कोटा आकर इसके पॉकेट से वॉलेट निकाल लेता है और अपने जगह पर जाकर खड़ा हो जाता है। तभी ये आदमी आता है और कहता है, अरे भाई साहब क्या चाहिए आपको? तो नाज़िम कहता है, कोई अच्छी सी कोट दिखा दे। तो ये आदमी इसे कोट दिखता है। तो नाज़िम कहता है, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे वो वाली कोट पसंद आई है। तो आदमी कहता है, वो कोट अच्छा नहीं है, चलिए मैं अंदर आपको अच्छा कोट दिखाता हूं। तो अंदर इसी को दिखाता है। तो ये कोट नाज़िम को पसंद आ जाता है और कहता है, इसका रेंज कितना है? तो आदमी कहता है 1200 रुपए। तो नाज़िम अपने पॉकेट में हाथ डालता है तो इसका वॉलेट नहीं होता। तो कहता है, मेरा वॉलेट कहाँ गया? तो आदमी कहता है, आप कहीं वॉलेट ले आए ही नहीं हो। तो नाज़िम कहता है, नहीं मैं लाया था, शायद रास्ते में गिर गया होगा, जाकर देख कर आता हूँ। तो ये चल जाता है। तभी आदमी जाकर उसे कोट से वॉलेट निकाल लेता है और कहता है, इसी तरह से ग्राहकों का वॉलेट निकला करो। तभी आदमी देख लेता है और कहता है, ये कोट ही मेरा वॉलेट निकला था। तभी एक दूसरा आदमी आता है और कहता है, मुझे कोई अच्छे से कपड़े दिखा दो। तो ये आदमी कपड़े दिखने लगता है। तो इस आदमी को कपड़े पसंद आ जाते हैं। तो ये आदमी कहता है, जब तक मैं कपड़ा पैक करता हूँ तब तक आप उसे कोट के पास जाकर खड़े हो जाए। तो ये कोट इसका भी वॉलेट निकाल लेता है। और तब जो इसके साथ हुआ उसे देखने से पहले अगर आप अपने माँ से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें दोस्तों, और कमेंट में प्यारा सा मान लिख दे। तो ये आदमी अपने पॉकेट में हाथ डालता है तो इसका भी वॉलेट नहीं होता। तभी ये दूसरा आदमी आ जाता है और इस कोट से वॉलेट निकाल लेते हैं और इससे भी वॉलेट ले लेते हैं।